चीज है ना टोपन की हो मानस ने बचना चाहिए इनका। कैसे कवि ने क्या लिखा है क्या बताओ। येरा अड़कसनी किसान न टोपे और चोर न टोपे खासी भाई मैं का बोल मर्द न टोपे न टोपे येरा अड़कसनी खेती करता हो तड़के जागा सन उल्टा होगा अपना काम करके, लेकिन चोर सारे दिन तो घर होगा रात में चल रहा। कैसे क्या लिखा क्या बता
तू मर्द है कान की उम्र का दुनिया भरी खड़ी है लेकिन कभी ना बताया कि असली मर्द कौन है और बाकी सो बाकी हो कैसे